sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. वेलकम बैक टू द अनदर वीडियो। तो कैसे हो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि बढ़िया ही होंगे। तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगने वाला है, क्योंकि मैंने एक छोटा सा पोल्ट्री फार्म ओपन किया है। तो आज मैं आप लोगों को पूरा दिखाऊंगा, पूरा नहीं मतलब हल्का फुल्का दिखाऊंगा, और आप लोगों को पूरा डिटेल्स में नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. करता हूँ कि यह वीडियो, छोटा सा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब, और अगला जो नेक्स्ट वीडियो आने वाला है बहुत ही दमदार होने वाला है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को नीचे जो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिखा रहा है उस पर क्लिक करके बगल वाले घंटों को भी दबा लीजिए। तो आज के लिए इतना ही, आपसे मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक लीजिए, वंदे मातरम।